हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मैं स्मिता और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही यूज़फुल होम रेमेडी जो कोल्ड और कफ़ के लिए है। इस टाइम मौसम चेंज हो रहा है, काफ़ी सर्दी भी हो गई है, तो अधिकतर लोगों को कोल्ड कफ़, थ्रोट में इन्फेक्शन और छींके आना एक कॉमन सी बात है। मैं भी इसी दौर से इस टाइम गुजर रही थी और काफ़ी ज़्यादा परेशान भी थी। मैं रेमेडीज़ ही लेना पसंद करती हूँ जो होममेड हों और इफ़ेक्टिव भी। तो आज की जो रेमेडी है वो बहुत ही सिंपल है, उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है और आप उसे यूज़ करके अपने कोल्ड कफ और इन छींकों से निजात पा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं ये रेमेडी बनाना। यहाँ पर ये रेमेडी मैं एक टाइम के लिए और एक पर्सन के लिए बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे छोटा पैन लिया है और उसे हीट अप करके उसमें 1 चम्मच डाला है घी। जैसे ही घी मेल्ट हो जाता है इसमें हम डाल देंगे बेसन। तो बेसन भी 1 चम्मच डाला है और अब घी के साथ बेसन को हमको बहुत अच्छे से भूनना है जब तक कि उसका कलर बिल्कुल गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाए। गोल्डन येलो नहीं करना, गोल्डन ब्राउन हमें करना है। और आँच को बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं रखना है, अदरवाइज़ बेसन बहुत जल्दी जल जाएगा। तो हमें बिल्कुल स्लो फ्लेम पर इसे इस तरह से कुक होने देना है। जब ये मिडिल स्टेज में आ जाए यानी कि हाफ़ कुक हो जाए, फिर मैंने इसमें डाला है 1 पिंच काली मिर्च और 1 पिंच ही सौंठ। आप यहाँ पर टर्मरिक का भी यूज़ कर सकते हैं, तो पिंच ऑफ टर्मरिक भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और अभी सारी चीज़ों को मैंने भून लिया है, तो आप कलर देख सकते हैं किस तरह का है। और अब इसमें मैंने डाला है 1 कप मिल्क और मिल्क को इसके साथ अच्छे से पकाना है जब तक कि जो बेसन है वो काफ़ी थिक नहीं हो जाता। तो यहाँ पे हमें इसे पीना है, तो बहुत ज़्यादा थिक ये नहीं रहेगा। एक तरह से ये बेसन के सीरे की तरह ही है और जो भी इंग्रेडिएंट इसमें है वो बहुत ही कारगर होते हैं कोल्ड और कफ़ में। तो यहाँ पे जो ये काला काला आप देख रहे हैं इसके ऊपर ये काली मिर्च के दाने हैं थोड़े से। और अब मैंने इसके ऊपर डाल दिया है थोड़ा सा बादाम और थोड़े गार्निशिंग के लिए रखेंगे। आप चाहे तो इन्हें फ्राई करके भी डाल सकते हैं बादाम इसमें। और इसमें मैंने थोड़ा सा चीनी डाली है, ये अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप रख सकते हैं। और अब इसे 1-2 बॉईल आने देंगे और बॉईल आते ही ये काफ़ी थिक हो जाएगा। तो यहाँ पर इस तरह से ये रेडी हो गया है और आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं। तो जस्ट आप इसको धीरे धीरे पी सकते हैं और इसे गरम गरम ही पीना है। और अब इसके ऊपर थोड़े से और बादाम हम डाल देंगे और इसे अब रात के टाइम सोते टाइम पिएं, ताकि इसके बाद अब ठंड में नहीं निकलें और बिल्कुल गर्म रज़ाई में एकदम सो जाएं। तो काफ़ी इफ़ेक्टिव ये रहता है और रेगुलर बेसिस पे पीने पर आपको काफ़ी फ़ायदा भी होगा। टर्मरिक डाल के भी आप बना सकते हैं, तो उसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाता है। होप आपको मेरी ये रेसिपी यूज़फुल लगी हो। अगर आपको यूज़फुल लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।